दोस्तों मान लीजिए आपके पास एक पेयर है जिसके अंदर एक है व्हाइट बुल स्प्लिट इनो जो कि रेड आई से निकला हुआ हो और दूसरा हो रेड आई जो कि लुटिनो फिशर हो। और दोस्तों लुटिनो फिशर जो हो वो स्प्लिट ब्लू हो यानी कि ब्लू सीरीज से निकला हुआ हो। दोस्तों अगर आप ऐसा पेयर लगाएंगे तो आपको क्या क्या मिलेगा। दोस्तों इसके अंदर आपको मिलेंगे व्हाइट बुल, इसमें आपको मिलेंगे येलो बुल। दोस्तों वो येलो बुल स्प्लिट इनो और स्प्लिट ब्लू होंगे। इसके अलावा दोस्तों इसमें मिलेंगे लुटिनो फिशर जो कि स्प्लिट ब्लू होंगे। और ब्लू सीरीज में दोस्तों इसमें मिलेंगे आपको डैग ब्लू जिसको हम व्हाइट बुल बोलते हैं जो कि स्प्लिट इनो होगा। और दोस्तों साथ में मिलेंगे हमको एल्बिनो फिशर रेड आई जो कि दोस्तों ब्लू सीरीज का बर्ड है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो करें।